तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आपने आज थंबनेल में देख लिया मैं आज किस बारे में बात कर रहा हूँ। हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स उसका मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और फुल रिव्यू भी करने वाला हूँ, प्रोडक्ट कैसा है कैसा नहीं। ठीक है, तो फ्रेंड्स वीडियो फर्स्ट से एकदम लास्ट तक देखते रहना, तभी आपको भी समझ में आ जाएगा क्या है प्रोडक्ट, अच्छा है, लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए उसको सबसे पहले अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। ठीक है, ये हमने शॉपक्लूज से मंगाया फ्रेंड्स। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे शॉपक्लूज देख सकते हो, यहाँ पे 212 रुपये का है। ठीक है, उसमें कुछ डिस्काउंट भी मिल जाता है। ठीक है, तो मैं इसको अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ फ्रेंड्स, आप लाइन पे बने रहिए। ठीक है, मैंने अमेजोन फ्लिपकार्ट में भी देखा फ्रेंड्स, कैसा है उसमें एक ही चीज़ बताता है कि 200 रुपये 250 रुपये। इसमें फ्रेंड्स दो चीज़ मुझे मिला 212 रुपये में। अभी फ्रेंड्स देखते हैं इसके अंदर क्या है क्या नहीं। और फ्रेंड्स ये जो है ना, ये काफ़ी अच्छा है मोबाइल के लिए। ठीक है, क्योंकि ये दोनों ही ज़रूरी है। अगर आप यूट्यूब वगैरह में वीडियो वगैरह बनाते हो या टिकटॉक में वीडियो वगैरह बनाते हो तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है, क्योंकि ये आपको भी चाहिए होंगे। ठीक है, और उसका जो लिंक है मैं वीडियो के नीचे भी डाल दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप वहीं से उसको डायरेक्टली उसको परचेस कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, लोग बोलते हैं शॉपक्लूज इतना अच्छा क्वालिटी नहीं है, पर मुझे ऐसा लगता नहीं, क्योंकि शॉपक्लूज जो है मैंने काफ़ी प्रोडक्ट मांगे शॉपक्लूज से, कम दामों में मिल रहा है। ठीक है, और प्रोडक्ट भी अच्छा ही मिला। तो चलो देखते हैं फ्रेंड्स क्या है इसके अंदर। फ्रेंड्स ये रहा मोबाइल का स्टैंड है, ये जो इसको कैसे क्या करता है फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो, हाँ ये एक दिया है फ्रेंड्स, और ये दिया है आप कहीं भी उसको लगा सकते हो, इस तरह लगा के यहाँ पे मोबाइल लगाना है। तो फ्रेंड्स को फिटिंग कर लेता हूँ, लाइन पे बने रहे फ्रेंड्स। ये जो स्प्रिंग दिया है काफ़ी हार्ड है फ्रेंड्स, बहुत हेवी है। फ्रेंड्स ये जो देख रहे हो यहाँ पे, उसको यहाँ पे इस तरह लगाना पड़ता है। ठीक है, ये जो है, सॉरी सबसे पहले फ्रेंड्स ये जो है इसको इस तरह इसको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो है इसको है ना, हाँ हाँ यहाँ पे इस तरह डाल दीजिए। डालने के बाद ये जो हमने यहाँ पे डाला है उसके बाद इसको यहाँ पे इसको टाइट कर देना है। ठीक है, और फ्रेंड्स ये पूरा प्लास्टिक है। ठीक है, ये मेटल का नहीं है, तो आराम से कैसा नहीं तो टूट सकता है फ्रेंड्स। आता है मेटल का भी आता है, थोड़ा सा ज़्यादा पैसे वाला मतलब जो है वो आता है, आता है ऐसा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो ये हमने लगा दिया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल भी लगा के चेक कर लेता हूँ फ्रेंड्स। ठीक है, ये यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये पूरा प्लास्टिक का है, पर यहाँ पे जो है यहाँ पे मतलब मोबाइल को कुछ क्रैच वगैरह नहीं होना चाहिए, इसलिए ये दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ मोबाइल लगा के। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो, ये मेरा जो मोबाइल है इस तरह लग जाता है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो, आपको अगर वीडियो वगैरह करना हो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो मोबाइल यहाँ पे लग गया। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं यहाँ पे कितना अच्छा से उसको पकड़ लिया है। ठीक है, और मैं यही मोबाइल से मतलब वीडियो वगैरह रिकॉर्डिंग करता हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना अच्छा से ये होगा। ठीक है, मैं वो भी कहीं दूसरा किसी भी लगा के दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, उसको अभी रहने देता हूँ। ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया। और ये जो है ना फ्रेंड्स, ये काफ़ी हार्ड है। ठीक है, उसको आराम से कीजिएगा। ठीक, ये टूट सकता है फ्रेंड्स। क्वालिटी अच्छा है, प्लास्टिक है, पर क्वालिटी इतना भी बुरा नहीं है शॉपक्लूज वाला। ठीक है, तो अच्छा ही लग रहा है मुझे प्रोडक्ट। 212 रुपये में फ्रेंड्स बहुत अच्छा ही मिला, फिर दोनों मिल रहे। मैंने अमेजोन में देखा वो फिर ये की बता रहा है कम से कम 200 रुपये के आसपास, 230 रुपये का 20 रुपये की सिर्फ ये। ठीक है, ये आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने लगा दिया, यहाँ पे कुर्सी पे लगा दिया यहाँ पे। ठीक है, और इस तरह यहाँ पे मोबाइल यहाँ पे स्टैंड कर दिया। ठीक है, तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये किस तरह फिटिंग होता है। तो फ्रेंड्स अच्छा ही है। ठीक है, और इसका रिव्यू का जो बात करेंगे, आप उसको आराम से इसको 4 स्टार दे सकते हो। ठीक है, अच्छा ही है प्रोडक्ट, इतना भी ख़राब नहीं है। ठीक है, इतना भी बुरा नहीं है। ये जो है ये भी दिया साथ में। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कैमरा तक लगा सकते हो इसमें। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसको खोल देता हूँ, ओपन उसको भी अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। चाइना का है फ्रेंड्स, यहाँ पे चाइना लिखा है, तो चाइना का होएगा शायद। ठीक है, तो इसको भी खोल देता हूँ।
ये आप देख सकते हो ये किस तरह है। ये मतलब मिनी स्टैंड है, मतलब कहीं भी आप मोबाइल मतलब टेबल पे या कहीं पे भी छोटा सा कहीं भी लेके भी जा सकते हो। ऐसा ऐसा हाथ में पकड़ के भी उसको वीडियो वगैरह कर सकते हो। तो उसको भी फिटिंग कर लेते हो। क्या है मुझे एग्जैक्टली पता नहीं वो कैसे क्या काम करता है, चेक कर लेता हूँ। ये यहाँ पे ट्रेडिंग दिया है ये पे लगाने के लिए, तो उसको लगा दो तो यहाँ पे हाँ फ्रेंड्स, उसको इस तरह लगा देना है। ठीक है, लगाने के बाद यहाँ पे दिया है मोबाइल का, पर ये काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, उससे मुझे ये अच्छा लग रहा है। यहाँ पे स्टैंड भी दिया है इस तरह उसको लगाने के लिए, और आपका जो मोबाइल है इसको यहाँ पे लगा देना। ठीक है, यहाँ पे आप लगा सकते हो एकदम आराम से। फ्रेंड्स ये भी काफ़ी मज़ेदार है, मुझे ये जो है इससे मतलब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो। और फ्रेंड्स ये देख सकते हो, ये आप कहीं भी उसको एडजस्ट भी कर सकते हो। और वाह फ्रेंड्स ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। ठीक है, पर 212 रुपये में काफ़ी अच्छा लगा। मैंने यहाँ पे दूसरा वेबसाइट में भी देखा, उसको 300 रुपये बता रहा था फ्रेंड्स। ठीक है, और उसको ऐसे अगर आप ब्लॉग वगैरह में वीडियो भी बनाते हो तो उसको ऐसे पकड़ के भी उसको वीडियो आराम से उसको शूट कर सकते हो। ठीक है, तो फ्रेंड्स मुझे ये तो काफ़ी अच्छा लगा फ्रेंड्स। अगर आपको चाहिए तो लिंक मैं दे दूंगा, आप वही इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, एप्लीकेशन डाउनलोड करके यहाँ से आपको परचेस कर लीजिएगा। ठीक है, ये काफ़ी सस्ते में मिल जाएगा, प्रोडक्ट भी अच्छा है फ्रेंड्स। ठीक है, तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगता है एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में हमको ज़रूर बताएं। ठीक है, ये कैसा आपको कैसा लगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स वीडियो अगर पहली बार आप देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो, और सब्सक्राइब किया तो थैंक यू सो मच। ठीक है, बाय बाय।